1997, I was the head of the state planning commission UP at that time. And I got a very pleasure of it that I was getting a very strong principal secretary with me, to whom I was answerable. I don't want to name that person. He also started, and at that time the government was no popular, but उस समय यहाँ राष्ट्रपति शासन था और मिस्टर मोतीलाल बोरा वाज़ द गवर्नर बी एंड प्रिंसिपल सेक्रेटरी प्रोसीजर एंड परसुएट टू द गवर्नर कि सब दिस इज द इंफॉर्मेशन फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वांट्स स्पेशल कॉम्पनसेशन प्लान टू बी स्टार्टेड इन द स्टेट सो वी वांट वी हैव प्रिपेयर्ड अ मॉडल फॉर द उत्तर प्रदेश एंड वी हैव आइडेंटिफाइड द प्रोग्राम्स For the benefit of Sidhukar, which may directly benefit. This is our plan. If you are considered, then we may introduce in UP at least at first. And he was convinced, and GO was issued on 16/5/1995. अलग से आपका एलोकेशन कर दिया जाएगा अलग से आपको उसके लिए धन दिया जाएगा अलग से कार्यक्रम लागू किए जाएंगे वेरी ह्यूज एक्सरसाइज एंड देयर वाज वन यूनिट ऑफ स्पेशल कंपोनेंट प्लान हेडेड बाय माय सेल्फ इट वाज इनिशिएटेड इन यूपी प्लानिंग एंड द प्लान ऑफ द 1967-96 टू वॉल्यूम्स वर प्रिपेयर्ड वन वाज स्पेशल कंपोनेंट प्लान फॉर सिडुकार वन वाज सब ट्राइबल प्लान फॉर दिस थ्रू ट्राइब्स And I myself, along with my principal secretary and the staff of the state government, we discussed this in Central Planning Commission in the February 1960. After discussion, the advisor who was looking after the social work and the scheduled caste sub-plan, he gave a comment on his report that the model which has been initiated by the state government of Uttar Pradesh, it should be circulated to all the states and all the states should be advised that they should also adopt this model for Siduka Sapta. After this, in UP, it was started 96-97 or 97-98. Unluckily, I can't say, I cannot have any comment on the government. The government changed and such a government came that this plan was again diluted. Then we started our lobbying with our scheduled caste officers, scheduled caste Janpratinidhi, scheduled caste peoples, and we proceeded and prepared this bulletin Raj Bhavan se Rashtrapati Bhavan tak. We went to the governor and at that time we had a very lucky to get a governor, Mr. Suraj Bhan. Unhone hame bada madad kiya. केंद्रीय राष्ट्रपति जी के लेवल पर मसला लाया गया राष्ट्रपति जी ने एक 7 गवर्नर्स की कमेटी बनाई गई जिसमें गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र वाज द चेयरमैन एंड अदर गवर्नर्स दे सबमिटेड ए रिपोर्ट के दैट दिस शेड्यूल कास्ट सब प्लान इज वेरी एसेंशियल एंड द लॉर्ड मॉडल ऑफ द उत्तर प्रदेश इज क्वाइट ओके एंड इट शुड बी सर्कुलेटेड ऑल द स्टेट्स देन अगेन द जीओ विच वाज Cancelled. This plan was cancelled in 97-98 by the government, whatever it was at present at that time, again changed the GO. And again this plan was started, but it was some diluted in the this language of the GO. So, thoda halka ho gaya. After this, ye sab lagu hua. Recently, in 2005, This matter was again put up before the Planning Commission's Kendriya Yojana Ayog. The Upadhyaksh Ahalwalia Sahab, unko kaha gaya ki sahab, this model should be again circulated to all the states. Ittefaq se, the person who was here, he went in the Central Planning Commission. He again, as a उन्हें मौका मिला सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट देखने को उन्होंने फिर प्रस्ताव दिया एंड 2005 में डायरेक्शन हुए कि ऑल द स्टेट ऑफ द कंट्री शुड एडॉप्ट दिस मॉडल एंड नाउ दिस इज बीइंग स्टार्टेड इन ऑल द स्टेट्स ऑफ द कंट्री यूपी स्टार्टेड 96-97
and they initiated a separate court, separate budget court, separate budget head for the UP. एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, योगदान किया, और दलित वर्ग के जो और तमाम अधिकारी थे उनकी तरफ से क्या कोशिशें हुई वो उन्होंने स्पष्ट किया। उन्होंने बताया कि बावजूद 1980 से कंपोनेंट प्लान है, जो हमारा अनुभव रहा है इन दो सालों में अलग अलग राज्य सरकारों से, अलग अलग ब्यूरोक्रेसी से, चीफ सेक्रेटरी है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, मिनिस्टर्स हैं, MLA MP से, तो उसके इन दौरान जो चीज़ें निकल रही हैं उसको शेयर कर देना उचित समझता हूँ, इसलिए क्लैरिफिकेशन तो जरूरी था। एक तो ये कि जो शेड्यूल कास्ट का जो की बातें जो हम लोग करते हैं, हम शेड्यूल कास्ट इसलिए नहीं हैं कि हम गरीब हैं, नहीं तो जितने भी IAS और IPS ऑफिसर्स हैं, जितने भी MP MLA के होते हैं, रिजर्वेशन है, तो लिखा रहता कि बिलो पॉवर्टी लाइन आर अनएजुकेटेड, इसलिए हम शेड्यूल कास्ट नहीं हैं कि हम हिंदू हैं, इसलिए नहीं है कि हम सिख हैं, हमारा अपना अलग हिस्ट्री है और सोशल फिलोसफी है, सोशल स्ट्रक्चर है, और उसी लिए हमको ये रिप्रेजेंटेशन मिला हुआ, इनलिए हुआ रिप्रेजेंटेशन, ये रिजर्वेशन है, तो इसलिए कोई दे रहा है तो डेमोक्रेटिक ऑब्लिगेशन है, कोई भी स्टेट दे रहा है तो उसका ऑब्लिगेशन है, इसीलिए वो बजट में भी दिया है उन्होंने, रिजर्वेशन में भी, पब्लिक सर्विसेज में दिया है और लेजिस्लेचर में भी दिया है। तो ये गवर्नमेंट की एक तो बात ये चीज़ होनी चाहिए। दूसरी बात, जब हम किसी अथॉरिटी के पास जाते हैं, हम नाम नहीं लेंगे, हमारे शेड्यूल कास्ट में भी ऐसे लोग ऑफिसर्स हैं जो कोऑपरेट नहीं करते, और वहां अभी तक का हमारा अनुभव रहा है कि जिस किसी भी अथॉरिटी के पास गए हैं वहां शेड्यूल कास्ट का आदि मिला है, वहां काम स्मूथली हो गया है। रीजन ये है, आई डोंट नो कि क्या प्रॉब्लम है, लेकिन वो बात सुनने को और बात करने को अपनी अथॉरिटी में बात ही नहीं करते। दूसरा कोई ऑफिसर है उसको अथॉरिटी के बारे में अगर बात समझा दो तो समझ में आ जाती है। हम ऐसे डिपार्टमेंट में भी गए हैं जो डिपार्टमेंट का काम है, ये हमारा कल्याण विभाग है शेड्यूल कास्ट का, हम उनसे पूछते हैं भाई आप कोई अथॉरिटी डेलीगेट की गई है उसको एक्सरसाइज क्यों नहीं करते, एग्जीक्यूट करें, तो फिर आपको डिस्क्रिशनरी पावर मिले हुए हैं, विवेकाधिकार, आपको अथॉरिटी डेलीगेट की गई है, गवर्नमेंट का इतना पैसा खर्च हो रहा है, सेक्रेटरीट आपको दिया गया है, क्या कर रहे हैं, बोलते हैं हमको अथॉरिटी डेलीगेट ही नहीं। कहने का मतलब आप ऐसे लोगों से क्या काम करा लेंगे, जो हमारे जो शेड्यूल कास्ट का वेलफेयर करने वाले लोग हैं उनको अथॉरिटी डेलीगेट नहीं है, ऑफिसरों को भी आप क्या करेंगे। तो ये चीजें जो हम लोगों को ध्यान में रखनी चाहिए अगर हम किस लेवल पे बात जहां कर रहे हैं। आपके साथ ये मौका मिला, ये बहुत वो इम्पोर्टेंट मुद्दे हैं, क्योंकि मैं 30 साल में काम कर रहा हूँ ये फील्ड में, लगभग 25 साल तक सिर्फ एट्रोसिटीज बारे में हम काम कर दिया, वो हमारा हक, मैं सोच यही है फॉर द 25 इयर्स, एट्रोसिटी मींस वो सिर्फ बॉडी में हार्म, अनटचेबिलिटी क्या है, अनटचेबिलिटी मतलब वो छुआछूत, वो फिजिकल छुआछूत है, बट लेकिन ये 25 साल बाद हमको स्पष्ट, बहुत स्पष्ट में वो क्लियरली वो सोच है, ये अनटचेबिलिटी सिर्फ गांव में वो छुआछूत वो अलग अलग रहता है, वो फिजिकल हार्म होता है, वो नहीं, अनटचेबिलिटी स्पेसिफिकली ये इकोनॉमिक एरियाज में सबसे ज्यादा अनटचेबिलिटी हो रहा है। हमको इकोनॉमिक्स भी हमको बहुत ज्यादा खुशी है, वो जमीन में लड़ाई लड़ना के लिए वो और बड़ा करना है और ज्यादा करना है, बट लेकिन बहुत साल में हम वो जमीन हमारा है, उनके ऊपर हक हमारा है, इस तरह हम लड़ाई कर दिया, बट लेकिन जमीन पर हक सिर्फ वो 20% हमारा हक है, लेकिन 80% का हक अदर इकोनॉमिक ग्रोथ एरियाज में
ज्यादा तरीका अनटचेबिलिटी अभी भी हो रहा है. माय फर्स्ट क्वेश्चन टू माय सेल्फ, क्योंकि मैं एक सिविल सोसाइटी है, ज्यादा मित्र इधर भी वो सिविल सोसाइटी है, ये सबसे पहला सवाल यही है, मैं कैसा, ये बहुत इंपॉर्टेंट वो सवाल है, वो इकोनॉमिक एरिया में ग्रोथ इकोनॉमिक्स में वो चुवाचूत हो रहा है, कैसा मैं चुप कर दिया इतना सा. व्हाई डिड आई रिमेन साइलेंट फॉर सो मेनी इयर्स? व्हाई डिड पुष्पा एंड रमेश ओनली लुक एट एट्रोसिटीज और looked at women's issues or only as untouchability, violence against women, but like in economic areas mein agar hum 25 saal mein kaam kare to by now we would have been in a different sphere. Same mistake I think all of us are doing. Even now many of us are only focusing on wo body mein wo harm ho raha hai, वो अट्रॉसिटी कर रहा है, वो भी ज्यादा काम करना है, बट लेकिन करोड़ रुपया वो हमारे राइट अंडर आवर नोज. मेरा हिंदी बहुत गलत है, आई एम वेरी सॉरी टू, थोड़ा डर लगता है हिंदी, बट लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ. लेकिन व्हाई इज इट, क्यों हम इतना करोड़ रुपया हर साल में, ये हमारा है, हम ये सिटीजन से नागरिक है, ये हमारा जमीन है, बट लेकिन कास्ट सिस्टम ये कर दिया हमको, वी आर विक्टिम्स. मैं विक्टिम है, अरे इतना मैं इतना पढ़ा हूं, इतना बलशाली हूं मैं, बट लेकिन कैसा मैं विक्टिम है अभी, ये सोच है वो अनटचेबिलिटी का सोच है. ये कास्ट सिस्टम में बनाया, कितना बड़ा शाली हूं, कितना पढ़ा हूं, कितना एक्सपीरियंस हूं, कितना इंटरनेशनल एक्सपीरियंस हूं, लेकिन ये थोड़ा डर लगता है, ये मेरा हिस्सा है, ये कैसा, ये करोड़ रुपया मेरे करोड़ रुपया आप चोरी कर रहे हैं. ये आग नहीं कर रहा है, वो बहुत वेरी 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 फियरफुल थिंग फॉर मी. व्हाई व्हाई आर वी नॉट फाइटिंग इनफ? मैं ये 3 साल पहले वर्ल्ड सोशल फोरम में एक एग्जीबिशन हो रहा है, वो वर्ल्ड सोशल फोरम आपको पता है, वो ज्यादा डेमोक्रेसी में एक बहुत सारे लोग दुनिया से वो आ रहा है, वो समय लाहौर में वो सोशल फोरम चल रहा है, मैं एक एग्जीबिशन में है, वो इस तरह वो अत्याचार हो रहा है, इतना मर्डर्स हो रहा है, इतना वो प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय कर रहा है, अभी भी वो पुलिस से और जुडिशियल में इस तरह हो रहा है, मेरा बहन को इतना वो रेप इस तरह हो रहा है. एक 3 लोग थोड़ा कुछ दूर में वो पूरा ऑब्जर्व कर रहा है, दे आर कमिंग नियर, दे आर गोइंग बैक. मैं सोच रहा क्यों इस तरह, सो आफ्टर एवरीबडी लेफ्ट वो स्लोली वो लोग कह रहा कि भैया आप सच बोल रहे हो और गलत बोल रहे हो. मैं सोच रहा मैं ही दलित हूं, हमको क्या इधर गलत बोलना का, व्हाट इज द यूज. नहीं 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 नहीं.